Good afternoon. I want to say this one thing, that Bhumi feels very lucky and very blessed to have her Baba. Yeah. It's really been an amazing journey for me, and I feel so lucky to have been a part of Sanju sir's comeback film. Also that I got to spend so much time with him. You know, we've all heard about how much Sanju sir is loved, but I saw it for myself with my own eyes, and I felt it with my own heart. The way that he takes you into his family, the way he protects you, actually like that. The way he's always there for you, the way that he listens to what you have to say. And as a co-actor, he's just incredible. You don't feel nervous. He looks very intimidating, but I always say he's the big friendly giant. He is just so, so, so kind and so giving and so, and he gives very nice hugs. It was really, really, really incredible to have been a part of this journey. It was intense, lot of tears, lot of blood, lot of sweat, and a lot of laughing. He has made me laugh just before a scene where I'm weeping buckets and Umang sir has looked at me like, what is she doing? But it's all his fault. But it's really been incredible, and thank you Umang sir for giving me this opportunity. Thank you Sandeep for thinking of me for this. Thank you Vinod Chopra sir. Vidu sir, I'm always happy to see you, and you have been a big part of my journey. And Raju sir, inspiring as always, and Ranbir, you know you're my favorite. And Bhushan Kumar sir, thank you so much. Thank you, and Priya, big hug. And thank you to every single co-star and everybody from the Bhumi team. Thank you so much. I really needed you. It was very emotional and quite traumatic, just the whole story, and I really needed you all, and thank you for being there for me. Thank you so much. And sir, I could not have done this without you. Thank you. Thank you for being my Baba. Bless you, Bhumi. Oops, sorry, Aditi. We're going back to Sandeep. What would you like to say today? Are you happy? Are you ecstatic? Are you nervous? What is it? I'm not nervous. I'm happy. Choti ji cheez share karna chahunga. हर इंसान का कॉन्फिडेंट तोड़ दिया जाता है. हर चीज़ को हम मेहनत करते हैं तोड़ने में, जोड़ने में कम. जब भूमि की शुरुआत उमंग और मैंने की तो सबने कहा मत बनाओ, तो हमने शुरू की बनाना. फिर हम बाबा के पास पहुँचे, बाबा ने बोला बनाओ. उसके बाद जब हम कास्टिंग पे आए अदिति को ले, कन्फ्यूजन्स बहुत क्रिएट होता है. मत लो, भूमि यहाँ खड़ी है अदिति. मतलब जो कन्फ्यूजन क्रिएट होता है हमारे अंदर, सब ने हमको कहा, क्योंकि हमारा उमंग, मैं पहली बार ये फिल्म बना रहे थे बाबा के साथ, बाप रे ये होगा, वो होगा, ट्रबल होगा, ये होगा, बाबा टाइम पर नहीं आते, बाबा ये है, बाबा वो है. तो मैं बाबा से पूछा, बाबा बोले देखो मैं तुम्हारे शूटिंग पे आऊंगा ना, तब हम बात करेंगे. फिर जब बाबा शूटिंग पे आए तो बाबा ने कंप्लेंट, देखो तुम्हारा एसोसिएट डायरेक्टर मुझे शेड्यूल नहीं दे रहा, और बाबा हमसे पहले शूट पे पहुंच जाते थे. ये हैं बाबा. और द पीपल हु स्टूड हियर, द पीपल लाइक भूषण जी, एवरीबडी, वी ऑल स्ट्रगल टू मेक वन फिल्म. आई एम श्योर मुन्ना भाई हैज बीन रिजेक्टेड सो मेनी टाइम्स बाय सो मेनी पीपल. खामोश मस्ट हैव बीन रिजेक्टेड सो मेनी टाइम बाय सो मेनी पीपल. रणबीर मस्ट बी थिंकिंग सावरिया से आऊं या किसी और चीज से आऊं, क्या. सब हम कंफ्यूज हो जाते हैं, पर जब एक इंसान एक चीज़ पर बिलीव करता है तो वो चीज़ ऐसी निखर के आती है. और वो हम सबसे ज़्यादा संजय दत्त ने बिलीव किया, क्योंकि हम ये फिल्म हम कंफ्यूज हो गए थे बनाए नहीं बनाए, और संजय दत्त ने कहा बनेगा तो यही फिल्म बनेगा. एंड देन ही टुक मी टू विधु सर हाउस, एंड विधु सर देख तेरी कहानी बहुत अच्छी है, और ये मेरा बेटा है, मेरे बेटे का तू ध्यान देना. और कहते हैं कि इंडस्ट्री में भाई बोला था यार. क्यों मरवा रहे हैं भाई? तो यार मैं तो बड़ा टी शर्ट पहन गया हूँ. तू तो यार भाई भाई कहा था भाई, एकदम बता रहा है. उसके बाद मैं कर रहा है यार, प्यार से बेटा नहीं यार, भाई बोलने का भाई भाई भाई. उसके बाद मुझे याद है कि जब हमने डिसाइड किया, कहते हैं कि इंडस्ट्री में कोई किसी का दोस्त नहीं होता, लेकिन एक बार हमने डिसाइड किया कि इस ट्रेलर लॉन्च पर विधु सर, राजू सर और रणबीर आ जाए. और आप बिलीव नहीं करोगे, हमने सिर्फ एक मैसेज और फोन किया और इन तीनों ने हाँ तुरंत कह दिया. ये कहते हैं दोस्ती और साथ.
This film I dedicate to my son Iman and Vanita's mother, who passed away during the making of the film. And we all dedicate this film to your mother, Vanu. And you stood by us like a rock star. And thank you very much, everyone. I especially want to thank Anand Panditji, who's always been a great, great support of my life. Thank you, sir. May I please request all of you to please take a seat as we are about to begin Q&A. So, your questions and in sabke jawab. Baba. I think let him sit and talk. What say? I just want to thank everybody. Sabse pehle, my wife, my sister, my brother-in-law, Paresh, my brother, Raj Bansal, Bittu, who have always been very, very special to me in the worst situations of my life. I want to thank Vinod sir. I want to thank Raju. And there's another very important part of my life. His name is Abhijat Joshi. Where is he gone? Telephone par hai kidhar? I love you too. And, you know, they have always been with me, ups and downs. And Vinod sir and Raju and Abhijat have given me the best film of my life, and that's Munna Bhai. And I think ye bhumi ke baad mein main koi picture nahi karunga, Munna Bhai hi karne wala. Sun le Abhijat, usko bol, Abhijat, jaldi kar. You listening? I want to thank Umang, I want to thank Sandeep for giving me this wonderful film, Shekhar ji, Anand ji, the whole crew, Master ji, Ismail bhai, apna boss, Sharad, Puru, Siddhant, everybody, our man out there. Thank you for getting the best out of me. Thank you. And Aditi, thank you. And Ranbir, I love you and thank you so much. Please pray for this film. Thank you. पहला सवाल। So बाबा आलोक यार आपके लेफ्ट में। आपस सुन लें तो भी ठीक है। बाबा पहले तो बेहतरीन सा ट्रेलर है तो वेलकम बैक कहते हैं हम। इसे ही क्यों हम कमबैक किए? कुछ खास वजह थी आपके ज़हन में? Well मुझे सुनके अच्छा लगा कि आपको ट्रेलर अच्छा लगा है और पिक्चर भी वैसे ही है। बहुत अच्छी पिक्चर है। इसका इसकी स्टोरी इसकी कहानी एक बहुत ही इमोशनल कहानी है तो मैंने यही सोचा कि मैंने बोला कि यही पिक्चर तीन साल के बाद अगर आए तो एक ऐसी पिक्चर आए जहां इमोशन हो, बाप बेटी का रिश्ता हो, एक मिडिल लोअर मिडिल क्लास फैमिली की बात हो तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा इसीलिए मैंने भूमि की। एंड बाबा पहले दिन का थोड़ा वाकया बताएं जब आपने तीन साल के बाद कैमरा फेस किया और क्या माहौल था क्योंकि उमंग ने तो शेयर कर दिया है हम आपसे भी जानना चाहेंगे। माहौल बहुत अच्छा था। ऐसा लगा कि मैं फिर वापस घर आ गया हूँ। लाइट्स और कैमरा और एक चहल पहल सेट की बहुत बहुत मज़ा आया। थोड़ा बहुत नर्वस था लेकिन पहला डायलॉग ओके हो गया तो ठीक हो गया उसके बाद। भूषण जी आपने तरह तरह के गीत दिए हैं संजू बाबा के लिए भी, इस फिल्म में किस तरीके का संगीत आने वाला है टी सीरीज की तरफ? इसमें फिल्म के हिसाब का म्यूजिक है जो फिल्म की स्टोरी को आगे लेके जाता है और हमने स्क्रिप्ट के हिसाब से इसमें म्यूजिक बनाया है। म्यूजिक रोमांटिक गाना भी है और इमोशनल गाना भी है, डांस ट्रैक भी है, सब कुछ है जो लेकिन फिल्म की हिसाब से है। संजू सर आपके स्ट्रेट लेफ्ट में आपसे सर मेरा सवाल है कि एक जगह कहीं मैंने पढ़ा था कि जो आपका नाम रखा गया था वो सुनील दत्त साहब ने किसी आगरा की कोई महिला थी उनके फैन के थ्रू रखा था। ये तो मुझे भी न्यूज है यार, आपको कहां से मिली? ये तो बायोपिक में भी नहीं है। यहाँ तक तो हम भी नहीं पहुंचे। नहीं इसलिए मैं आपसे जानना चाहती थी क्योंकि ये मैंने कहीं पढ़ा था सर। आगरा में आपके शूटिंग का एक्सपीरियंस कैसा रहा था ये बता दें? आगरा में शूटिंग का एक्सपीरियंस कैसा रहा था? बहुत अच्छा रहा। आगरा में लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यारे हैं और बहुत कोऑपरेटिव हैं और जहाँ पे भी हम लोगों ने शूटिंग की बहुत डिफिकल्ट एरियाज थे आगरा के लेकिन फिर भी
उन लोगों ने बहुत कोऑपरेट किया और बहुत अच्छी शूटिंग हुई।